हाय गाइस, सो आज ना मैं शवरमा ट्राई करने आई हूँ। अब आप मुझे कहोगे कि यार शवरमा में ऐसा क्या है, कहीं भी मिल जाएगा। तो बॉस, अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आपके शवरमा में गाजर, शिमला मिर्च, बंद गोभी, पत्ता गोभी, ये सब खीरे भी साथ में आप डलवाना चाहोगे, तो यकीनन आपका जवाब ना ही होगा। लेकिन मैं जो शवरमा खा रही हूँ ना, इसके अंदर ये सब है। यस, तो मैं फिलहाल इसे खाती हूँ, आप एक बार ना बनते हुए देखो, फिर हम भैया से भी जानेंगे कि उन्होंने ये कलाकारी वाला दिमाग कहाँ से आया शवरमा में ये सब डालने का। सर, आप मुझे ये बताओ कि मैंने ना अपनी लाइफ में सच में कभी भी ऐसे बंद गोभी, पत्ता गोभी, ये सब शवरमा के ऊपर डलते हुए नहीं देखा था। आइडिया किसका था, मतलब आपका था या किसका था? नहीं, ये हमारा अलग स्टाइल है। अच्छा जी, इसमें जैसे शिमला मिर्च होता है, बंद गोभी है, गाजर है, खीरा है, ये चीज डलता है, मतलब केबीज में, सब्जी में। ये तौहीन नहीं हो गई शवरमा नहीं, के साथ ये हमारा ये स्टाइल अलग है, क्योंकि ये इंडियन कुक नहीं है, ये अफगानी कुक है। मैंने अपनी लाइफ में कभी नहीं खाया। लाइफ में नहीं खाया कि हम, आप क्या कि हमने भी यहाँ लाइफ में किसी ने नहीं खाया हुआ, क्योंकि ये कुक बाहर का है, यहाँ का है नहीं, इसलिए किसी ने खाया नहीं। थोड़ा सा टेस्ट ना आपको इसका डिफरेंट मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर इतना कुछ डल रहा है जो आपको अमूमन बाकी जगहों के शवरमा में शायद नहीं मिलेगा। तो इनका ये कहना है कि ये जो प्रॉपर इन्होंने डिश बनाई है ना, ये सब भर के इसके अंदर, ये ओरिजिनल अफगानी डिश ही है, वहाँ पे इस तरीके से ही खाया जाता है। अब यार मैं तो ना अफगानिस्तान कभी नहीं गई हूँ, मुझे नहीं पता वहाँ पे कैसे बनाया जाता है, कैसे खाया जाता है, बट मुझे इतना पता है कि मैंने इस तरीके का शवरमा अपनी लाइफ में कभी भी नहीं खाया था। मतलब पहली बार तो आपके माइंड में भी आया होगा ना कि शवरमा में कौन डाल दे? बिल्कुल सोचा, क्योंकि मैंने देखा नहीं था इस चीज को। हमने ये जब पहली बार यहाँ आया, शॉप पे आया, तो हमने सोचा ये किस तरह डल रहा है, क्या डल रहा है ये। फिर मुझे बताया कि इस तरह से इसका ये तरीका है, तो इस तरह से ये डलता है। हलवाई अपनी मिठाई ना बड़ी कम खाता है, तो आपने नहीं, हमने तो हफ्ते में 1-2 बार तो खा ही लेते हैं, जब दिल चाहता खाते हैं। आपको कौन सा शवरमा पसंद है, ऐसा ये सब इतने ताम झाम के साथ वाला या फिर सिंपल चिकन वाला? नहीं, मैंने तो ये पसंद है ही है, लेकिन सिंपल वाला ही पसंद है, वो भी खाता हूँ। कोई एक चूज करो। फिलहाल तो मुझे ये पसंद है। हाँ, जी ठीक है। थोड़ा सा अगर और स्पाइसी होता वो और ज्यादा मजा आता। तो इफ यू वांट टू ट्राई समथिंग डिफरेंट इन शवरमा, तो आप ये वाला शवरमा एक बार ट्राई कर सकते हो। बट इफ यू आर समवन जिसे अपने शवरमा में ये सब नहीं पसंद, तो फिर थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे आपको इस स्टाइल का शवरमा मिलेगा जो थोड़ा सा यूनिक है, थोड़ा सा डिफरेंट है, एंड आई लाइक इट। और अगर आप यहाँ आना चाहते हो तो आपको बोटानिकल गार्डन सबसे नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन पड़ेगा, और सेक्टर 29 में ये मार्केट है। तो फिलहाल मैं अपना ये फिनिश करती हूँ, मिलूंगी आपसे अगली बार एक नए एपिसोड में। चलेंगे एक ऐसे ही अलग सी जगह के जहाँ पे थोड़ा सा उनका खाना भी डिफरेंट होगा। So, अब मैं चलती हूँ, it's pack up time, and for guys, for more such videos, please download the ABP Live app and check out the ABP Uncut section. Bye bye. ABP News आपको रखे आगे।